Shabab Ali, he's a parent from Chindwara whose 8-month-old baby died because of this deadly killer cough syrup, is now joining me live on NDTV. सैयद जी, आपका बहुत धन्यवाद हमें इस मोमेंट पे ज्वाइन करने के लिए NDTV पे। पहले आपसे ये सवाल है कि आपके बच्चे के साथ क्या हुआ जब उनको ये कॉफ सिरप दिया गया था? देखिए मैम, मेरी बच्ची के साथ 22 तारीख की नाइट की बात है। समथिंग 23 तारीख लग चुकी थी। हाँ आवाज आ रही मैम? जी, आ रही है, आवाज़ आ रही है। हाँ जी, बोलिए। जी, समथिंग 22 तारीख की नाइट की बात है। 23 तारीख लग चुकी थी। मेरी बच्ची मेरे साथ गोदी में खेल रही थी उस वक्त। समथिंग 1 और सवा की बात है रात के। खेलते खेलते उसको अचानक उल्टी हुई। तो उल्टी होने से मैंने छिंदवाड़ा में एक प्राइवेट डॉक्टर है, पवन नंद्रुकर साहब, डॉक्टर चिंदर अस्पताल के नाम से फेमस है वो, भोतरी नदी के पास, चननगांव के पास। मैंने बच्ची को अपनी वहां ले आके एडमिट किया रात में। बच्ची को जब एडमिट किया मैंने, तो बच्ची को वहां पर बॉटले वगैरह, इंजेक्शन वगैरह लगे। सुबह 12 बजे तक मेरी बच्ची ठीक थी। फिर जो डॉक्टर है, मेन सर्जन, वो थे नहीं वहां उस वक्त। तो उनके जो राइट हैंड सर्जन थे, डॉक्टर थे, उनके जो असिस्टेंट लोग, वो मेरी बच्ची का केयर कर रहे थे वहां पर। जी जी, तो तब आपकी बच्ची को ये कॉफ सिरप दिया मेरी गया बच्ची था? का केयर कर रहे थे मैम वहां पर। जी मैम, वही बता रहा मैं, मेरी बच्ची का केयर कर रहे थे वो। तो समथिंग जो केयर कर रहे थे डॉक्टर साहब, उन्होंने फरमाया कि भाई, बोले आपकी बच्ची को कफ वगैरह जमा है, खांसी वगैरह चल रही है। जी, तो आपको फिर डॉक्टर ने आपको वो कॉफ सिरप दिया। क्या डॉक्टर ने आपको कभी कुछ बोला कि क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए ये कॉफ सिरप के बाद? Well, okay, that was Saeed Ji, who lost his child a few days ago in this killer cold riff cough syrup. There seems to be some technical glitch with him at this point of time, but Saeed Ji is now back here with us on NDTV. Saeed Ji, आप बता रहे थे कि डॉक्टर ने फिर वो कॉफ सिरप आपकी बच्ची को दिया, बट जब ये कोल्ड रिफ कॉफ सिरप जब दिया गया था, तब उन्हें बताया कि क्या प्रोटोकॉल्स, क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए? बिकॉज ये कॉफ सिर्फ में DG नाम का एक फॉर्मूला है जो 48% के माध्यम में थे, जो डेडली थे आपके बच्चे के लिए। देखिए मैम, मेरी बच्ची को उस समय सांस लेने में तकलीफ थी, कफ वगैरह जमा था। तो जो डॉक्टर थे, उन्होंने जो सिरप लिखे थे, 2 सीसी लिखे थे उन्होंने। तो मैंने उन्हीं के अस्पताल से वो सिरप लिया। और सिरप लेने के बाद दोबारा वही नर्स सिस्टरों के पास जाके दे दिया। तो सिस्टर ने वो सिरप मेरी बच्ची को पिलाए। और पिलाने के तुरंत बाद मेरी बच्ची ने उल्टी करी। उल्टी करने के कुछ पल के बाद मेरी बच्ची के धड़कने, पल्स वगैरह बढ़ने लगी और ऑक्सीजन लेवल गिरने लगा। उस मौजूदगी में मेन सर्जन डॉक्टर वहां थे नहीं। वो 2 से 2:30 के समथिंग वहां पहुंचे। और जब उन्होंने देखा कि लड़की के हालात बहुत खराब हो चुके हैं, तो उन्होंने तुरंत नागपुर के लिए रेफर करने को बोले मुझे। तो मेरे जी हालात बहुत बिगड़ चुके थे। मेरे दोस्त भाइयों ने उस वक्त मेरा बड़ा साथ दिए, तुरंत एम्बुलेंस वगैरह बुलवाए। हम लोग तुरंत नागपुर लेके पहुंचे। नागपुर में बच्ची को सोईटेक अस्पताल में एडमिट किए। तो जब उसको एडमिट कर रहे थे, तो वहाँ के जो डॉक्टर लोग थे, उन्होंने जैसे ही देखे कि बच्ची की कंडीशन बहुत खराब है, फिर भी उन्होंने बोले कि हम कोशिश करते हैं। उन्होंने कोशिश करने के लिए उसको ICU रूम में लेके गए। ICU रूम में ले जाने के कुछ पलों के बाद मेरी बच्ची इस दुनिया में नहीं रही। सैयद जी, हम सॉरी मांगते हैं कि ये आपके साथ हुआ, बट थैंक यू कि आप आए NDTV में और आपने हम सबके साथ ये घटना शेयर की। धन्यवाद।